हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब के चैनल पावर टूल्स टिप्स एंड ट्रिक्स पर। इस चैनल पर आपको वेल्डिंग मशीन की रिपेयरिंग रिगार्डिंग वीडियोस मिलेंगे और पावर टूल्स से संबंधित जानकारी भी मिलेगी। आज की जो हमारी वेल्डिंग मशीन है ये IGBT बेस्ड मॉडल है, सिंगल प्लेट पर बनी हुई है। कस्टमर का बोलना है कि इसमें से कुछ स्मेल वगैरह आ रही थी जलने की और ब्लास्टिंग की आवाज़ भी आई थी, तो हम इसे आज ओपन करेंगे और देखेंगे क्या प्रॉब्लम है इसमें। तो आप वीडियो में बने रहिएगा और अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं, नॉलेज मिलता है इनसे कुछ, तो मुझे सपोर्ट कीजिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर कर और वीडियोस को लाइक और कमेंट कर कर। मशीन तो ऑन हो रही है लेकिन वेल्डिंग नहीं कर पा रही है, तो सबसे पहले मैं इसके डायोड्स को चेक करूंगा मल्टीमीटर के थ्रू। मल्टीमीटर को आपको कंटिन्यूटी की रेंज पर सेट करना है और इसके जो आउटपुट के टर्मिनल से इस पर प्रोब को रखना है ताकि हमें रीडिंग मिल सके। अगर बीप साउंड आता है तो डायोड शॉर्ट होने का गेस कर सकते हैं, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पर कुछ वैल्यू आ रही है 333, यानी कि हमारे डायोड्स ओके हैं, इसमें कोई इशू नहीं है। तो हम आगे की चीज़ें देखते हैं। अब दोस्तों, फिज़िकली एग्जामिन करने से दिख रहा है कि इसकी IGBT ब्लास्ट हुई है, तो हो सकता है कि इसी के कारण मशीन वर्क नहीं कर रही है। तो अब IGBT अगर हम बाहर निकालेंगे तो साथ ही साथ इसके कैपेसिटर्स भी चेक करेंगे, डायोड्स भी चेक करेंगे और जो IGBT के पास में जो रेजिस्टेंस लगे रहते हैं उसके सिंक में, उन्हें भी हमें चेक करना होगा। अक्सर ऐसा होता है कि हम बार बार IGBT को चेंज करते हैं और बार बार ब्लास्ट होती है, तो उसके अलग अलग रीज़न हो सकते हैं। इसलिए आप वीडियो को फॉलो अप कीजिएगा कि कैसे हम उसे सही तरीके से फिट कर सकते हैं ताकि हमारी जो IGBTs है जो काफ़ी कॉस्टली पड़ती है मार्केट में, वो बार बार ख़राब ना हो। मैंने इसको निकाल कर आप देख सकते हैं कितनी बुरी तरीके से ब्लास्ट हुई है। सिंगल प्लेट मशीन है, ऐसा अक्सर इस मशीन में होता है, कभी भी कहीं वोल्टेजेस वगैरह कम ज़्यादा हो जाते हैं या डबल फेस हो जाता है। तो IGBT पूरी तरह ब्लास्ट हो चुकी थी, इसलिए उसके बाकी के लेग्स उसमें से निकल नहीं पाए हैं, इसलिए उन्हें भी हमें सोल्डर वगैरह करके शक्कर की मदद से निकालना पड़ेगा। अभी सब ठीक है। अब एक चीज़ और ध्यान देनी है दोस्तों, यहाँ पर जो ब्लैक जो जमा है इसे भी हमें क्लीन करना होगा और IGBT चेंज करने के पहले जहाँ रेजिस्टेंस वगैरह लगते हैं तो उन्हें भी चेक करना होगा। अगर वो शॉर्ट निकले तो फिर से IGBT ख़राब हो सकती है, इसलिए रजिस्टर चेक करने देंगे कंटिन्यूटी रेंज पर। इसकी जो वैल्यू आएगी वो 10 ओम के आसपास आनी चाहिए, जैसा मल्टीमीटर में देख रहे हैं 9.6। बाकी को भी देखना है, ये भी सही है 9.9, ये भी सही है 9.6 आ रही है, तो रजिस्टर तो हमारे सही है। अब नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। रजिस्टर्स चेक करने के बाद अब हम इसके कैपेसिटर्स को भी बाहर से चेक करेंगे। ये एक सेफ्टी के तौर पर मैं चेक कर रहा हूँ, कहीं शॉर्ट फीडिंग वगैरह हो तो उसे मैं बाहर रिमूव कर सकूँ। कैपेसिटर्स को भी मैं देख रहा हूँ तो वो भी सही बता रहा है, शॉर्टिंग की कोई आवाज़ नहीं है। इसके अलावा डायोड्स जैसे हमने आउटपुट पॉइंट्स पर भी चेक किए थे, हम डायरेक्ट यहाँ पर बोर्ड पर भी चेक कर सकते हैं। वो जो वैल्यू अगर कोई शो हो रहा है तो डायोड्स ओके हैं, अगर बीप साउंड आता है तो नहीं होगा। देखिए वैल्यू आ रही है, डायोड्स तो हमारे ओके हैं, ये हमने पहले स्टार्टिंग में ही कंफर्म कर लिया था। अब जो नेक्स्ट प्रोसेस है इसमें हम IGBT लगाएंगे। उससे पहले इसकी जो सोल्डरिंग के जो पोर्स हैं वो क्लीन करेंगे ताकि अच्छे से फिटिंग हो सके। आप देख सकते हैं मैंने इसे कितना क्लीन कर लिया है इसके सारे पोर्स को, ताकि IGBT हमारी ठीक से इसमें फिट हो सके और फिर हम इसको प्रॉपर तरीके से सोल्डर कर सकें। यहाँ जो ब्लैक कार्बन जम चुका था ब्लास्टिंग कारण, उसे भी मैं साफ़ कर चुका हूँ। ये कार्बन हटाना ज़रूरी रहता है, इससे सर्विस अच्छी रहती है। ये बची हुई IGBT मैं इसमें 60T65 वाली IGBT लगा रहा हूँ, कॉस्टली भी है और अच्छी कंपनी की क्वालिटी की है, बार बार ख़राब नहीं होगी। और दोस्तों IGBT हम जब चेंज करते हैं तो अक्सर ऐसा देखा गया है कि बार बार वो ख़राब हो जाती है। उसका रीज़न यही होता है कि हम ठीक से उसे चेक नहीं कर पाते हैं। इसमें मैं सिलिकॉन पेस्ट भी लगाऊंगा, ये लगाना से इसका जो हीट ट्रांसफ़र है वो बहुत अच्छे से होगा और IGBT हमारी गर्म नहीं होगी। अक्सर रिपेयर करने वाला व्यक्ति ये सिलिकॉन पेस्ट यूज़ नहीं करता है टाइम बचाने के लिए। बाकी अगर आप अच्छी क्वालिटी देना चाहते हैं, मशीन को अच्छी सर्विस देना चाहते हैं, तो ये सब चीज़ों का ध्यान रखें। जैसे सिलिकॉन पेस्ट हो गया,
इसका प्रॉपर तरीके से क्लीनिंग हो गया, कार्बन वगैरह का रिमूवल हो गया, इसका रेजिस्टेंस वगैरह को ठीक से चेक करें। ये सब अगर आप करते हैं तो आपकी मशीन की IGBT बार बार ख़राब नहीं होगी। यही एक अच्छी ट्रिक बोल सकते हैं आप या टिप्स बोल सकते हैं। इसे अप्लाई कीजिए आप खुद भी फ़र्क देखेंगे कि मशीन की सर्विस बढ़ती है या नहीं। दोस्तों, अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं, आपको अगर इससे कुछ सीखने को मिलता है तो मुझे सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। इसे चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियोस को भी आप शेयर कर सकते हैं आपके फ्रेंड्स के साथ, लाइक भी कर सकते हैं, कमेंट भी कर सकते हैं। अगर कुछ क्वेरी हो, आपको कुछ डाउट हो या कुछ मुझे सुधार करना हो वीडियो में, तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मैं हमेशा आपके फीडबैक्स का इंतज़ार करता हूँ, और अगर आपको कुछ हेल्प भी चाहिए हो तो मुझसे जो भी बन पड़ेगा मैं आपकी हेल्प करूँगा। मैं भी धीरे धीरे कुछ नई चीज़ें सीखता रहता हूँ और कोशिश करता हूँ कि अपना भी नॉलेज आपके साथ शेयर कर सकूँ। पेस्ट लगाकर मैंने IGBT को हीट सिंक पर स्क्रू से कस दिया है। बाहर से इसकी हीट सिंक को भी कस रहा हूँ। अच्छे से प्रॉपर तरीके से इसको सोल्डर करेंगे। अगर ये लूज़ रहा तो फिर से IGBT ख़राब हो सकती है, इसलिए इस चीज़ का स्पेशली ध्यान रखें कि हमें जो सोल्डर है वो अच्छी तरीके से गर्म हो, तभी वो अच्छे से पकड़ेगा। कभी कभी IGBT निकालने से इसके ट्रैक भी डैमेज होते हैं, तो आपको ट्रैक भी रिपेयर करना होगा। इसमें भी थोड़ी सी दिक्कत थी, जब IGBT मैंने निकाली थी तो इसका ट्रैक थोड़े डैमेज हुए थे, तो वो भी मैंने प्रॉपर तरीके से सोल्डर करके पूरा ट्रैक कंप्लीट किया है। सोल्डरिंग सब हो गई है ठीक से, और सब काम भी इसके मैंने कर दिए हैं। अब इसे हम सीरीज़ मोड पर रखकर चेक करेंगे। मैं इसे लगा रहा हूँ, पावर दे रहा हूँ। सीरीज़ में ही चेक करना है शुरुआत में। आप देख सकते हैं मशीन चालू हो चुकी है और बल्ब भी हमारा ग्लो नहीं हो रहा है, मतलब सारा लोड जो है वो मशीन ले रही है, यानी कि हमारी मशीन सक्सेसफुली रिपेयर हो चुकी है। इसे टेस्ट भी मैंने कर लिया, कस्टमर सामने ही खड़ा था, तो वेल्डिंग भी प्रॉपर तरीके से कर रही है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें दोस्तों, और कमेंट्स भी करें। थैंक यू।